दोस्तों, रात के करीब 2 बजे आर्कटिक ओशन में एक कार्गो शिप धीरे धीरे आगे बढ़ रहा था। मौसम बिल्कुल शांत था, क्रू मेंबर्स भी आराम में थे। तभी अचानक जहाज के कम्युनिकेशन सिस्टम में अजीब आवाजें आने लगीं, जैसे कोई बहुत धीमी आवाज में वार्निंग दे रहा हो। पहले सबने इसे टेक्निकल प्रॉब्लम समझा, लेकिन कुछ सेकंड्स बाद रेडार पूरी तरह बंद हो गया और तभी जहाज के नीचे जोरदार टक्कर महसूस हुई। पूरा शिप जोर से कांप उठा। लोगों ने नीचे देखा तो पानी के अंदर एक बहुत बड़ा शैडो जहाज के साथ साथ चल रहा था। कैप्टन ने तुरंत डायरेक्शन बदलने का आदेश दिया, लेकिन देर हो चुकी थी। अचानक पानी के अंदर से एक तेज धमाका हुआ और जहाज का पिछला हिस्सा आग में बदल गया। रेस्क्यू टीम जब वहां पहुंची तो समंदर में सिर्फ जलता हुआ मलबा तैर रहा था। लेकिन सबसे डरावनी बात, आज तक पता नहीं चला कि वो शैडो आखिर थी क्या।